बेगम, ये मेरे कमरे में कौन गया था? ओहो, क्या हो गया ज़ैनब के पापा? बेगम के अलावा कौन जा सकता है पापा जी? जब कमरे में नहीं जाते मामा जी। कमरे में मेरी तलवार नहीं है, किसने लिया मेरी तलवार? पापा जी आपकी तलवार तो दादाबू के पास है। चलो जी, दादाजी की उम्र है भला तलवार चलाने वाली। बेगम, आपने उन्हें रोका क्यों नहीं है? बेटा, इस तलवार से मैं अपने दुश्मनों को सबक सिखाऊंगा। पापा जी, दादाजी के दुश्मनों में बेगम का भी नाम लिख दो।